हेलो चिल्ड्रन, माई सेल्फ प्रियंका वर्मा। वेलकम टू किड्स क्लब डिजिटल क्लास। आज मैं क्लास KG2 सब्जेक्ट इंग्लिश का वीडियो शेयर कर रही हूँ। हम पेज नंबर 18 ओपन करेंगे। ओके, पेज नंबर 18 में आपको क्या दिख रहा है? साउंड ऑफ आई। क्या होता है साउंड ऑफ आई? ठीक है, साउंड ऑफ आई पढ़ेंगे हम। जैसे ये क्या है? DIG, इसको क्या पढ़ेंगे? DIG, डिग। ACE, आइस। PIN, पिन। PIG, पिग। BIN, बिन। FIN, फिन। है ना? जैसे क्या होता है ये? DIG, डिग। ठीक है, डिग मतलब गड्ढा खोदना। आइस मतलब जानते हैं आप? बर्फ। पिन, पिन मतलब जानते हैं आप? बिन मतलब बिन जानते हैं? और फिन, फिन क्या होता है? जो फिश का जो पंख होता है ना, उसे हम क्या बोलते हैं? फिन। ओके, ये हुआ क्या हमारा? साउंड ऑफ आई। ठीक है, यहाँ भी हमें लिसन टू द आई साउंड, व्हाट डज इट से। ओके, हम इसे कैसे पढ़ते हैं? हमने प्रीवियस वीडियो में देखा था मैंने क्या बोलते हैं, ये क्या कहलाते हैं। जैसे ये क्या है? ID वाला साउंड। ठीक है, BID, बिड। DID, डिड। KID, किड। LID, लिड। RID, रीड। BIG, बिग। DIG, डिग। FIG, फिग। PIG, पिग। JIG, जिग। ठीक है, फिर BIN, बिन। FIN, फिन। TIN, टीन। PIN, पिन। WIN, ठीक है, WI लिखा है तो ये कहलाएगा WIN, विन। HIP, हिप। LIP, लिप। SIP, सिप। PIP, पिप। ZIP, जिप। BIT, बिट। FIT, फिट। KIT, किट। SIT, सिट। LIT, लेट। ओके, हम इसे ऐसे पढ़ते हैं। यहाँ भी जैसे DIG, डिग। ठीक है ना? और WIN, विन। विन मीन्स क्या होता है? जीतना। ठीक है, और KID, किड। ओके, ये तो हुआ हमारा। हम इसे कैसे पढ़ते हैं? अब हम नेक्स्ट देखते हैं। पेज नंबर 21 में क्या है कि राइट 2 राइमिंग वर्ड इन ईच पिक्चर। ठीक है, राइट 2 राइमिंग वर्ड्स इन ईच पिक्चर। हमें पिक्चर्स देखकर इसमें कौन सा वर्ड्स लिखना है? टू राइमिंग वर्ड्स। ओके, जैसे ये क्या है? क्या है ये? PIG, पिग। BIN, बिन। KID, किड। PIG, पिग। BIN, बिन। और KID, किड। ओके, अब नीचे लिखा है मैच द पिक्चर विथ करेक्ट वर्ड्स। ठीक है, हमें पिक्चर को इस करेक्ट वर्ड से मैच करना है। जैसे सबसे फर्स्ट पिक्चर आपको काहे की दिख रही है? क्या दिख रहे हैं? 2 बॉयज़ दिख रहे हैं ना आपको, और उनके हाथ में क्या है? शील्ड है। जैसे हम कोई फंक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं, हम जीत जाते, मतलब हम क्या हो जाते हैं? विन। ठीक है ना? तो हमें क्या मिलता है?
शील्ड मिलती है ना। तो ये क्या, इनको शील्ड मिली ना, मतलब ये जीते हैं, ठीक है, विन। और ये क्या है, ये कहलाता है विग। क्या कहलाता है ये, विग, मतलब जो डुप्लीकेट हेयर होते ना हम लगाते हैं जो, वो कहलाता है ये विग, ठीक है। और ये क्या कर रहा है, डिग, मतलब क्या कर रहा है, ये गड्ढा खोद रहा है। और ये किसकी पिक्चर है, आपको क्या पिक्चर दिख रहा है इसमें, ये पंख दिख रहा है आपको, किसके, फिश के, फिश का पंख दिख रहा है, इसे क्या बोलते हैं, फिन, है ना। तो DIG डिग, FIN फिन, WIN विन और WIG विग, ठीक है। सबसे पहले पिक्चर देखेंगे हम, पिक्चर के अकॉर्डिंग ये क्या है ये जीते हैं ना, तो विन, मतलब DIG डिग होता है, नो, FIN फिन, नो, WIN विन होता है। तो इस पिक्चर को हम इस वर्ड से मैच कर देंगे, ठीक है। ये मैंने क्या बताया था आपको, विग, WIG विग, क्या ये है विग, नो, FIN नो, WIN नो, WIG विग, क्या होता है, ये इस पिक्चर को हमने इस वर्ड से क्या कर दिया, मैच कर दिया। ये किससे मैच होगा, क्या कर रहा है ये, गड्ढा, क्या कर रहा है, गड्ढा खोद रहा है ना, तो क्या कहलाता है, डिग। हम इसको किससे मैच करेंगे, किस वर्ड से मैच करेंगे, डिग से। तो DIG डिग, ओके। इस पिक्चर को हमने इस वर्ड से क्या कर दिया, मैच कर दिया। ये क्या है, पंख किसके, फिश का, ठीक है। तो ये क्या कहलाता है, फिन, ठीक है। तो फिन की स्पेलिंग क्या होती है, FIN फिन। तो क्या ये है DIG, नो, FIN फिन। तो इस पिक्चर को हम किससे मैच कर देंगे, इस वर्ड से, ओके। थैंक यू।